स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube चैनल फार्मा फैक्ट में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे खांसी की सबसे अच्छी सिरप कौन सी है उसके बारे में, और उसको किस तरह से आपको उपयोग में लेना है और वो कैसे रिजल्ट प्रोड्यूस करेगी। इन सब के बारे में आज इस वीडियो में आप जानेंगे, तो वीडियो में अंत तक बने रहे। जो खांसी की सबसे बेस्ट सिरप है, जो मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार बोलती है, वो है ग्रिलिंग टच सिरप। ग्रिलिंग टच सिरप है, इसमें डेक्सोमेथार्फिन, ग्वानापिन, अम्ब्रोक्सोल, लाइटोक्राइड ये सब का मिश्रण होता है, जो कि आपकी ओवरऑल खांसी को, जो कफ़ वाली खांसी है उसको ट्रीट करने में काफ़ी हद तक हेल्प करती है, जो आपके कफ़ को एकदम रिड्यूस कर लेती है। कफ़ को बाहर निकालने का काम भी ये जो ग्रिलिंग टच सिरप है वो करती है। ये ग्रिलिंग टच सिरप है, इसको फ्रैंको इंडिया नाम की कंपनी है वो बनाती है। फ्रैंको इंडिया बहुत ही प्रचलित कंपनी है, इसके और भी कई सारे प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल हैं। अब बात करते हैं ग्रिलिंग टच सिरप की। तो ग्रिलिंग टच सिरप है वो आपको 100 ml की बोतल में मिलती है, वो किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको आसानी से अवेलेबल हो जाएगी। अब बात करते हैं ग्रिलिंग टच सिरप के डोज़ की। तो अगर आप अडल्ट हो तो आप ग्रिलिंग टच सिरप को 10 ml थ्राइस ए डे ले सकते हो, और अगर आपकी उम्र 18 साल से कम है तो आप उसको 5 ml थ्राइस ए डे ले सकते हो। उसको लेने के बाद में आपको हल्का सा पानी पीना है, ज़्यादा पानी का उपयोग नहीं करना है पीने के बाद, ताकि वो सिरप है आपको अच्छी तरीके से उसके रिज़ल्ट प्रोवाइड कर सके। और ये सिरप आप पीने के आपको 1-2 दिन में काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट इसको देखने को आपको मिल जाते हैं। तो जो बड़े बड़े MBBS डॉक्टर वगैरह है वो आपको मोस्ट प्रोबेबली अगर आपको कफ़ वाली खांसी है तो ये जो ग्रिलिंग टच सिरप है उसका ही उपयोग करने की सलाह देते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको खांसी की ये सिरप के बारे में दी हुई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।